व्हाट्स अप गाइस, वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल और आप सभी का स्वागत है एक और नए व्लॉग में। सो गाइस, आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ GT 650 के क्रैकल्स के बारे में। आजकल आपने यूट्यूब में काफ़ी देखा होगा, काफ़ी लोग GT और इंटरसेप्टर का इस ट्यून करके क्रैकल्स निकाल रहे हैं इसे। तो वो जो ट्यून होता है उसका नाम होता है कोड 6 ट्यून। अराउंड 20-25,000 का आपको पड़ जाता है। तो लेकिन मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपनी GT से या इंटरसेप्टर कोई भी आपके पास 650cc ट्विन हो तो आप कैसे इसमें भाई फ्री में ही क्रैकर्स निकाल सकते हो। आपको कोई ज़रूरत नहीं है कोड 6 ट्यून करवाने की। कोड 6 ट्यून की भी हम बात करेंगे अलग से, देखो वो एक अलग से टॉपिक हो गया, उसके बारे में बात करते हैं। और मैं आपको ये भी बताऊँगा कैसे आप अपनी GT से फ्री में भाई क्रैकर्स निकाल सकते हो। तो सबसे पहले बात करते हैं अपने एग्जॉस्ट के बारे में। देखो जितना मैंने आज तक देखा, कोड 6 जो ट्यून कराते भी हैं और नहीं भी कराते, अगर आपका एग्जॉस्ट का शेप थोड़ा मतलब स्लीक सा है, देखो ये मेरे ऑफ ट्रेल्स परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट है। इस एग्जॉस्ट की मैं वीडियो लिंक में डाल दूंगा अगर आपको देखना हो। तो देखो आप ये एग्जॉस्ट देख सकते हो, ये भाई इतना स्लीक है। अगर मैं आपको पीछे से दिखाऊं इन कंपैरिजन टू गुरसेवक या AEW, उन सब से ये काफ़ी स्लीक सा है। तो देखो जितने भी मैंने आज तक कोड 6 ट्यून वाली बाइक देखी उनमें ज़्यादातर यही एग्जॉस्ट यूज़ होता है। यही नहीं मतलब इसी शेप के, जैसे कि आपका हो गया, फर्स्ट हो गया हमारा ऑफ ट्रेल्स, दूसरा हो गया रेड रूस्टर, तीसरा हो गया मोटो टॉर्क। क्योंकि देखो ये जो तीनों मैंने आपको एग्जॉस्ट बताया, ऑफ ट्रेल्स, रेड रूस्टर और मोटो टॉर्क, इन तीनों का जो मतलब ये एंड कैन कहेंगे हम इसे, स्लिप ऑन एग्जॉस्ट, ये काफ़ी स्लीक में है। तो मैंने एक चीज़ ये नोटिस की है, अगर आप बाइक गुरसेवक में भी कोड 6 ट्यून करा दोगे तो उसमें भी उतने क्रैकर्स नहीं आते जितने आपके रेड रूस्टर, मोटो टॉर्क और इस ऑफ ट्रेल्स में आएंगे। क्योंकि इनका शेप काफ़ी स्लीक सा है और बिल्कुल देखो भाई कितने छोटे से हैं, दोनों अराउंड 6 kg के हैं। तो फर्स्ट मेरी ये ऑब्जर्वेशन रही है जितने मैंने देखा कि अगर आपका एग्जॉस्ट बिल्कुल स्लीक सा है, देखो बिल्कुल छोटे छोटे पतले से, तो उसमें आपके ज़्यादा क्रैकर्स आएंगे। अब चलो बात करते हैं चलते चलते कैसे आप फ्री में इसे क्रैकर्स निकाल सकते हो, बॉब्स एंड बैंग्स, और फिर थोड़ा कोड 6 ट्यून के ऊपर भी बात करते हैं। मैंने अपनी GT 650 कर दिया स्टार्ट। अब देखो मैं आपको फर्स्ट बता रहा था एग्जॉस्ट के बारे में कि जो मतलब ऐसे थोड़ा छोटा सा एग्जॉस्ट होगा, पतला सा, बिल्कुल ये देख सकते हो आप कितना छोटा सा एग्जॉस्ट है, उसमें आपका क्रैकल ज़्यादा आएगा, जैसे रेड रूस्टर, मोटो टॉर्क और ऑफ ट्रेल्स। अब देखो इसमें मैं अभी आइडल में हूँ तो हल्का से रेव करता हूँ, देखना कैसे क्रैकल्स आते हैं। आप सुन सकते हो भाई इसमें खड़े खड़े में इतने क्रैकल्स हैं। अब एक काम करते हैं, हल्का सा स्ट्रेच लेते हैं और आपको बताते हैं देखो कैसे क्रैकल्स निकलते हैं इससे। मेरी बाइक इस टाइम बस स्लिप ऑन एग्जॉस्ट लगे, इसमें एयर फिल्टर वगैरह कुछ चेंज नहीं है। तो देखो तो देख सकते हो भाई विदाउट कोड 6 ट्यून भी आप अच्छे से GT से या इंटरसेप्टर कोई भी हो। और यहाँ भी ने बिल्कुल फ्रेशली एक्सीडेंट हुआ है बलिनो का। तो वापिस आते हैं अपने टॉपिक में। तो मैं आपको ये कह रहा था कि भाई बिना कोड 6 ट्यून के भी आप GT से काफ़ी अच्छे क्रैकर्स निकाल सकते हो, या आपके पास कोई भी इंटरसेप्टर या सुपर मीटियोर है। तो अब सबसे पहले बात करते हैं कोड 6 ट्यून भाई होता क्या है। देखो मैंने जो ज़्यादातर यूट्यूब में वीडियोज़ देखी, लोग ज़्यादातर कोड 6 ट्यून इसलिए कराते हैं कि भाई उनको चाहिए क्रैकल्स, कि मतलब जब आप थ्रॉटल छोड़ो पीछे भाई पट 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 हो और आग निकले एग्जॉस्ट से, जैसे आप रेव करो तो अगर आपका कोड 6 ट्यून होगी बाइक तो वो फ्लेम्स भी छोड़ती है। मेन पर्पज़ मुझे लोगों का यही लगा कि पॉप्स एंड बैंग्स और भाई आग निकलती है एग्जॉस्ट से। ज़्यादातर लोग कोड 6 इसलिए कराते हैं। कुछ लोग होते हैं जो परफॉर्मेंस के लिए भी कराते हैं, क्योंकि देखो कोड 6 ट्यून करा के आपका ECU रिमैप होगा तो अराउंड 10 to 11 bhp पावर आपकी GT की बढ़ेगी। मान लो अभी मेरी बाइक देखो इन ऑफ ट्रेल्स परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट साथ अराउंड 50.18 bhp पावर प्रोड्यूस करती है। तो अगर मैं कोड 6 कराऊँ तो मेरी बाइक अराउंड 60 पहुँच जाएगी। तो अब देख सकते हो 10 bhp का गेन भी होगा हमें। तो दूसरे टाइप के ये बंदे होते हैं जिनको भाई पावर से मतलब है। तो वैसे मैंने मेनली जो देखा है जितने भी लोगों ने करवाई है वो ज़्यादातर इसलिए कराते हैं कि भाई पॉप्स एंड बैंग्स और एग्जॉस्ट से निकलनी चाहिए आग, क्योंकि वो बनाना चाहते हैं हमने GT को सुपर बाइक। अब देखो भाई कोड 6 ट्यून से जो क्रैकल्स निकलते हैं उनकी आवाज़ अभी देखो, अगर मैं अभी देखो मेरी बाइक कोड 6 ट्यून है, अगर हमने वीडियो की स्टार्टिंग में देखा होगा तो आपको आइडिया लग जाएगा कितने क्रैकल्स आते हैं। वो मैंने आईफोन से शूट की थी, तो आपको पता लग जाएगा कि ऐसे डेली बेसिस पे कितनी आवाज़ आती है। देखो मोटो ब्लॉगिंग सेटअप में आवाज़ थोड़ी दब जाती है। तो अगर आप कोड 6 कराओगे तो आपका जो देखो वीडियो के स्टार्टिंग में जितना साउंड था भाई आप उसका डबल ट्रिपल कर लो, काफ़ी लाउड हो जाएगा फिर। तो मतलब जैसे ही आप थ्रॉटल छोड़ो पीछे भाई बहुत बहुत लाउड आवाज़ आएगी। देखो कुछ के लिए वो ठीक है, लेकिन मुझे पर्सनली इतना कुछ खास नहीं लगा कोड 6 में। देखो ऐसे क्रैकल्स तो आप इसमें भी निकाल सकते हो और वो फिर भाई बहुत ही लाउड हो जाएगा। फिर फ़र्क ही क्या रहेगा छपरी और आम में।
लोग कहेंगे आया भाई छपरी पटाखे मारता मारता तो मैं मजाक कर रहा हूँ। आपकी वो है श्रद्धा कि आपके पास पैसे हैं तो करा डालो कोड 6 ट्यून। बाकी अगर आपको भाई ट्यून करवाने में मैं कहूँगा कि ऐसा ट्यून कराओ जिससे आपकी GT या इंटरसेप्टर की फ्यूलिंग वगैरह है जो वो रिच हो जाए, आपकी बाइक और पावर प्रोड्यूस करे। ज़रूरी नहीं है कि भाई एग्जॉस्ट से आगे निकलनी चाहिए। तो ये मेरा ओपिनियन है कुछ कोड 6 ट्यून के ऊपर। बाकी भाई आपके पैसे हैं, आप करवाना चाहो तो करवा सकते हो। बाकी अब बात करते हैं आप बिल्कुल स्टॉक बाइक में। देखो इसमें कोई एयर फिल्टर नहीं है, बस स्लिप ऑन एग्जॉस्ट है एक, तो इसमें आप कैसे निकाल सकते हो। सबसे पहली बात बताता हूँ मैं आपको, मैंने YouTube चैनल में एक वीडियो देखी, अल्फ़ा देवेश करके भाई का चैनल है, उनके पास भी GT है, तो उन्होंने कोड 6 ट्यून के ऊपर वीडियो डाली थी, वो आप देख सकते हो YouTube में सर्च करके। तो उसमें भाई जैसे मैं उनकी वीडियो देख रहा था ना, तो जब वो ऐसे बाइक राइड कर रहे थे, जैसे मान लो उन्होंने थ्रोटल थोड़ा दिया और वो जब छोड़ रहे थे तो बिल्कुल क्रैकल्स नहीं आ रहे थे। तो मुझे ये लगता था कि अगर आप कोड 6 ट्यून कराओगे तो मान लो जैसे मैंने थ्रोटल लिया थोड़ा, या मैंने थ्रोटल लीव किया और पीछे भाई पट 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 होगी, लेकिन वैसा उस वीडियो में बिल्कुल नहीं दिखा। और उन भाई ने अपनी वीडियो में ये भी कहा है कि गाइस अगर मैं ऐसे थ्रोटल छोड़ रहा हूँ बीच में तब पटाखे नहीं आ रहे, आपको अगर क्रैकल्स निकाल रहे हैं तो वो ना अपनी वीडियो में ऐसे कर रहे थे, देखो जैसे उन्होंने थ्रोटल लीव किया वैसे हल्का हल्का रेव कर रहे थे तब पटाखे बज रहे थे पीछे। तो ये भाई कोई मज़ा नहीं आया फिर मुझे उस बात का, क्योंकि देखो मैंने सोचा था कि कोड 6 कराओगे आप तो जैसे थ्रोटल छोड़ोगे पीछे क्रैकल्स आएंगे, लेकिन वैसा नहीं है। आपको भाई फिर भी वो टेक्निक सीखनी ही पड़ेगी कि कैसे आप निकाल सकते हो क्रैकल्स GT से, ठीक है। ओ भाई देख सकते हो विदाउट कोड 6 भी कितने अच्छे क्रैकल्स आते हैं GT में। हाँ, तो उन भाई की मैंने जब वीडियो देखी ना, तो जैसे देखो मैं थोड़ा थ्रोटल देता हूँ, अब जब वो थ्रोटल छोड़ रहे थे देखो बिल्कुल क्रैकल्स नहीं आ रहे थे, सेम उनकी वीडियो में। फिर वो ऐसे हल्का हल्का थ्रोटल दे रहे थे, फिर हल्के हल्के क्रैकल्स आ रहे थे। तो फिर मुझे उस कोड 6 ट्यून का कोई फ़ायदा लगा नहीं, क्योंकि देखो मुझे लगता था कि कोड 6 ट्यून करा दिया हमने, फिर आप जैसे थ्रोटल छोड़ोगे पीछे भाई क्रैकल्स आएंगे, लेकिन वैसा कुछ नहीं है। आपको मैं बताता हूँ किस टेक्निक से आते हैं क्रैकल्स। चाहे आपने स्लिप ऑन लगाया या कोड 6 ट्यून कराई आपने, तब भी आपको ये टेक्निक सीखनी पड़ेगी। बस फ़र्क ये रहेगा कि जैसे अब देखो मेरी बाइक का ECU बिल्कुल स्टॉक है, इसमें क्रैकल्स आएंगे लेकिन उनका आवाज़ थोड़ी सी कम होगी, लेकिन फ़न आपका हो जाएगा। क्योंकि देखो अब आप ऐसे पटाखे मारते मारते कहाँ चलोगे, कुछ करते हैं कुछ, मुझे ऐसा बिल्कुल करना पसंद नहीं। देखो अपना थोड़ा एन्जॉयमेंट हो जाता है। जैसे हाईवे में आया हूँ तो विदाउट ECU ट्यून भी क्रैकल्स आ रहे हैं, तो ठीक है भाई। अच्छा, तो अब बात करते हैं कि ये क्रैकल्स आते कैसे हैं। तो देखो इस क्रैकल्स आने के लिए आपको क्या करना है, पहले तो अपनी बाइक को थोड़ा हाई RPM पे ले जाना है। फिर जब आप थ्रोटल छोड़ो, देखो भाई हमारे तो ऐसे भी पटाखे मारते हैं, देखो विद थ्रोटल छोड़े हुए भी। हाँ, तो उसमें आपको ऐसा करना है कि हमने थोड़ा हाई RPM पे ले गए, जैसे मान लो फर्स्ट गियर में हमने पुल लिया, सेकंड गियर में। फिर जब आप थ्रोटल छोड़ोगे, मान लो आपकी 5-6 थाउजेंड RPM पे बाइक रेव लिमिटर पे चल रही है, फिर हमने थ्रोटल छोड़ना है और फिर बिल्कुल हल्का सा आपको थ्रोटल देना है। तो उससे होता ये है कि बिल्कुल हल्का थ्रोटल है, आपका फ्यूल की सप्लाई आती रहती है लेकिन पावर नहीं देती बाइक, तो वो एक तरह से अनबर्न्ड फ्यूल होता है बाइक का। तो जो आप ऐसे हल्का सा दोगे वो आपका फ्यूलिंग चल रही है लेकिन वो जल नहीं रहा फ्यूल इंजन में, वो आपका ऐसे ही निकल रहा है और वो क्रैकल्स देता है, ठीक है। तो चलो आपको एक बार करके भी दिखाता हूँ मैं। देखो जैसे, और यहाँ देखो 3000 RPM पे है ना। अब देखो मैं इसको थोड़ा सा खींचूंगा बाइक को, फिर रेस छोड़ दूंगा और हल्का सा एक्सीलेटर दूंगा, फिर आएगा कोड 6 की तरह पटाखे। रुको पहले थोड़ा रोड खाली होने देते हैं। हाँ, तो अब सुनो, तो आई होप आपको आइडिया लग गया हो। बस आपको यही है कि देखो फिर से एक बार करके दिखाता हूँ। ये देखो 4-5,000 RPM तक बाइक ले जानी है, फिर थ्रोटल छोड़ना है और हल्का सा थ्रोटल फिर से देना है, ठीक है। अब देखो थ्रोटल छोड़ा, फिर हल्का सा दिया, तो आप सुन सकते हो। पता नहीं भाई GoPro में आ रहे होंगे एक ही नहीं, क्योंकि देखो वाइजर भी अभी बंद है। GoPro में वैसे हल्के हल्के कैप्चर होते हैं। तो ये फंडा है भाई क्रैकल्स का, मैंने आपको बता दिया क्या टेक्निक रहती है। और भाई अगर आप कोड 6 ट्यून भी करा लो और आप सोच रहे हो कि मैं थ्रोटल छोड़ूँ और पीछे पट पट हो, ऐसा कुछ नहीं होगा। भाई ट्रक वाला स्पीड में चल रहा है
तो ऐसा कुछ नहीं है, आपको जो मैंने टेक्निक बताई ये करनी पड़ेगी, क्योंकि देखो अल्फ़ा दिवेश भाई उनकी आप वीडियो ज़रूर देखना, काफ़ी अच्छे व्यूज़ गए उसमें, अराउंड 40 के व्यूज़ थे। तो उनकी वीडियो में आप देखना जब वो ऐसे थोड़ा हाई आरपीएम में बाइक खींच रहे हैं और ऐसे थ्रोटल छोड़ रहे हैं, बिल्कुल क्रैकल्स नहीं आ रहे, और फिर वो बाइक में बार बार ऐसे ऐसे हल्का हल्का थ्रोटल दे रहे हैं, तब जाके पटाखे बज रहे हैं उसमें। तो भाई अगर आप कोड 6 ट्यून कराओ या आपका स्टॉक इश्यू है, टेक्निक हमेशा सेम रहेगी। कोड 6 ट्यून करके ये होगा कि आपकी पावर बढ़ जाएगी, दूसरा आपका जो अभी देखो क्रैकल्स आ रहे हैं इसमें, उसका साउंड काफ़ी बढ़ जाएगा और आपकी बाइक से निकलेगी एग्जॉस्ट से फायर। बस ये कुछ है। अब आपको वर्थ इट लगे तो आप करा लो, वैसे मुझे वर्थ इट नहीं लगा। हाँ, अगर आप ये सोच रहे हो कि पावर बढ़ेगी, उससे अराउंड 10 या 11 bhp बढ़ती है, उसके लिए आप करा सकते हो, लेकिन ऐसे क्रैकल्स के लिए बाइक कराना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि क्रैकल्स मैंने आपको बता दिया, आप अपनी स्टॉक इश्यू में भी निकाल सकते हो। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल सब्सक्राइब कीजिए। बाकी इस वीडियो का इतना ही रखते हैं। बाय बाय गाइस।